सुबह उठकर बाहर देखा कि बारिश हो रही। ये होशियार पता नहीं कहाँ घूम रही बारिश में, अब भीगती हुई आ रही। फिर बारिश रुकते ही मैं आ जाता हूँ प्लॉट पे। आज से प्लम्बर का काम शुरू हो गया। अभी ये झिर्री काट रहे थे तो साइकिल लेकर मैं चल देता हूँ घर। रास्ते में भाई मिल गया था, साइकिल उसे दे दी थी। और आज हमारे दोनों एसी के जाल भी बन के आ गए थे। सबसे ज्यादा दिक्कत हमें स्प्रिट के आउटडोर की थी, इसमें गिलहरी बढ़ रही थी। अब देखते हैं कहाँ से बढ़ती है। फिर लगाने लगे ये विंडो एसी का जाल। वैसे तो इसके जाल बनवाने की जरूरत नहीं थी, मगर जब स्प्रिट का बनवा रहे इसका भी बनवा देते हैं। लोहार ने दोनों एसी के जाल लगा दिए थे। अब मैं भी सिंदली को अंदर रख देता हूँ। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में।